हेलो गाइस। इससे पहले हमने एक दूसरे हेडफ़ोन की अनबॉक्सिंग की थी जो था ये आईसोनिक्स का। इसकी सर्विस अभी तक बहुत अच्छी है और आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाय के एक हेडफ़ोन की। इसकी रेटिंग बहुत ज़्यादा थी तो मैंने इसे आप लोगों के लिए अनबॉक्स करने के मंगाया। देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या है, कंटेंट कैसा है हेडफ़ोन और क्या है इसकी सर्विस रेटिंग सब कुछ। तो एकदम अभी ये सील बंद है, अभी आया ये। इस पे आप देख सकते हैं ये है 539 का विद डिलीवरी चार्ज। और इसको हम लोग इसकी टेपिंग हटाते हैं, देखते हैं क्या निकलता है। बहुत ही अच्छे तरीके से पैक किया गया है। तो इसके अंदर एक डिब्बा निकलता है फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाय जिस पे लिखा हुआ है। इसको साइड पे रख देते हैं। इसको हटाने इस पे भी, हाँ इस पे भी की गई है कुछ टेपिंग। इसको भी हटाना पड़ेगा। तो इसको खोलना पड़ेगा। इसे ओ तो ये रहा एक थैंक यू कार्ड जिस पे लिखा है थैंक यू फॉर गिविंग दिस हेडफोन अ न्यू होम, हैप्पी न्यू ईयर। शायद ये न्यू ईयर टाइम का प्रोडक्ट बना हुआ है। और हाँ, इस पे कोड भी है, आई लाइक द साउंड ऑफ पीपल बट ओनली व्हेन दे आर साइलेंट। क्या बात है। इसको रखते हैं साइड पे। ये एक पेपर वर्क और ये है हमारा मेन कंटेंट हेडफोन। अब इसकी रैपिंग हटाते हैं, इसको भी रख देते हैं साइड पे। और इसको हटाते हैं। इस पे बहुत सारी पॉलीथीन्स लगी हुई हैं, इसको जल्दी जल्दी हटाते हैं। तो ये रहा हमारा हेडफोन। बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। ये यहाँ पे इसकी वायर्स भी काफ़ी अच्छी स्लिम टेक्नोलॉजी है। यहाँ पे स्लिम वायर टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है। जैसे आप देखते होंगे हमेशा यहाँ से हेडफोन ख़राब होता है, लेकिन इस वायर का यूज़ करने से ये कभी ख़राब नहीं होता। जैसा कि हमारे ईयर पीसेस में हमेशा एक कान से आवाज़ आने लगती है बस, इस पे ऐसा शायद नहीं होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है। ये आप इसको फैला सकते हैं, इतना ये ड्यूरेबल है, स्लिम है। और इसको लगा के देखेंगे। कानों में भी काफ़ी सही फील दे रहा है। तो कह सकते हैं पूरा पैसा वसूल है। इसकी वायर की लेंथ भी एक बार चेक कर लेते हैं हम। तो काफ़ी लंबी वायर दी गई है इस पे, जो कि काफ़ी सही है। मुझे लगता है कि इस हेडफोन से ये काफ़ी अच्छा है, लगभग 10 गुना ज़्यादा अच्छा कह ही सकते हैं। इसकी साउंड क्वालिटी तो अभी हमने चेक नहीं की है, लेकिन मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप दूसरे वीडियो पे इसको ज़रूर देखिएगा। थैंक यू।